Hello guys, welcome you all. So today we are going to discuss one of the important topic from the chapter trigonometry, that is trigonometric identities. Now we are going to derive all that identities. So suppose here triangle ABC, right angle at B we have considered. If the length of BC dx, length of AB dy, and hypotenuse, let me consider it as R. Now, as B is right angle, A and C, of course, they are the acute angles. Now, let me consider angle C as theta. With respect to this theta, side BC, we call it an adjacent side. This is the adjacent. Side AB, we call it as opposite side. And R, it is hypotenuse. Now, here in triangle ABC, we are going to apply the Pythagoras. So, let me start with the Pythagoras. So, let me say, in triangle ABC, angle B is 90, therefore by Pythagoras theorem, x square plus y square, that is equal to r square, let it be equation number 1. This equation, we are considering the main equation of the Pythagoras. On the basis of this equation, we are going to derive the all trigonometric identities. Now, this equation number 1, let me divide it by r square. So, let me write divide equation 1 by r square. So, when we are going to divide the equation, each and every term towards LHS and RHS is divided by r square. So, here we can write x square upon r square plus y square upon r square is equal to r square upon r square. Now, here, this can also be written as x upon r whole square. Here, this can be written as y by r whole square, and r square will be cancelled, so it is equal to 1. Now, x upon r is what the ratio we obtained? X means adjacent, R means hypotenuse. Adjacent upon hypotenuse, this is the formula to find out the trigonometric ratio cos. So here, X upon R, nothing but we called it as cos theta. But here, cos square of that, it is written as cos square theta. Now remember one thing, here X upon R means it is cos theta whole square is there. So when we are making the square, the square will be done only for the function, not with the theta, not with the angle. So this can be read as square of this function is read as cos square theta. Nobody will read as cos theta square. Okay, so it is said to be cos square theta. Similarly, y by r, y means it is opposite upon hypotenuse. So it will make sine. So here it is sine theta whole square, so it is sine square theta, that is equal to 1. Let it be identity 1. Roman 1 means it is the main first identity. Now, on the basis of this identity, we can derive two more identities by making the equation of sine square or cos square. Now, suppose if I transpose sine square over there or cos square over there. So here we can say sine square theta, which is equal to 1 minus cos square theta. And if I transpose sine square, so we will have the identity for cos square theta. Cos square theta is equal to 1 minus sine square theta. The meaning is that basic identity is 1 only. Cos square theta plus sine square theta is equal to 1. But only on the basis of that, we can have two more identities. But each and every identity, it should be remembered. Hurry form.
ऐसे नहीं कि चलो ये इतने अपने आइडेंटिटी मेन याद रख ले और बाकी की तो हम डिराइव कर देंगे इक्वेशन बना के, ऐसे नहीं। हमें हर एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी, बेसिकली तीन आइडेंटिटी है, बट हर एक आइडेंटिटी से हमें दो दूसरे वाले की, मतलब टोटल 9 आइडेंटिटीज हमें याद रखनी है, क्योंकि हम जब भी सम सॉल्व करेंगे, सो इन सॉल्विंग द सम व्हेनेवर वी ऑब्टेन और वी गॉट एनी ऑफ द फॉर्म ऑफ द आइडेंटिटी, इमीडिएटली वी शुड रिमेंबर, हमें पता चलना चाहिए कि ये आइडेंटिटी का फॉर्म आया है, तो हमें तुरंत उसका एप्लीकेशन वहां पे लगाना है। तो हर एक आइडेंटिटी आप याद रखोगे, लर्न कर लोगे। नाउ दिस इज मेन आइडेंटिटी वन। ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी विल हैव टू मोर आइडेंटिटी, सो फ्रॉम आइडेंटिटी वन टोटल 3 आइडेंटिटी हमारी हो गई। नाउ सिमिलरली एज यू वी आर डिवाइड बाय आर स्क्वायर, अगेन इक्वेशन नंबर 1, लेट मी डिवाइड बाय नाउ एक्स स्क्वायर। सो सिमिलरली लेट मी से similarly divide equation number 1 by x square. Equation 1 means it is the original one equation, that is of the Pythagoras. Let me divide it by x square. So it is x square upon x square plus y square upon x square, that is equal to r square upon x square. When I say equation is divided, means each and every term towards LHS and RHS is divided by x square. Now, here x square will get cancelled, so it is 1 plus, this can be written as y by x whole square. Square, dono ke separate term ne common mein likh diya. Similarly, here also this can be written as r upon x whole square. Therefore, this is nothing but 1 plus. Y by R. Y means it is opposite with respect to this theta. It is opposite upon adjacent. Opposite upon adjacent, it is the trigonometric ratio 10. And R upon X. R means hypotenuse, X means adjacent. Hypotenuse upon adjacent, it is nothing but trigonometric ratio 6. So this here we can say 1 plus here it is 10. So it is 10 square theta is equal to 6 square theta. This is identity number 2. 1 plus 10 square is equal to 6 square. Now, again, if I transpose 1, what will happen? We will have the identity of 10 square. So, 10 square theta is equal to 6 square theta minus 1. And if I transpose 10 square, what will happen? 6 square theta, 10 will be transposed, it will become minus 10 square theta, that equals to 1. Ye 1 yahan pe rahega. Maine sirf RHS ki term pehle likh diye hai. So 6 square minus 10 square is also be 1. So on the basis of second identity, we will have more 3 identities now. That means first, you will have to remember first identity, it is on the basis of cos and sine. Second identity, it is on the base of secant 10. Main identity says that 1 plus 10 square is equal to 6 square. If I transpose 1, the identity 10 square is equal to 6 square minus 1. Or also you can remember 6 square minus 1 is equal to 10 square. Similarly here, 6 square minus 10 square is equal to 1. Now, again, as we have divided the whole equation number 1 by x square and r square, now let me divide it by y square. Now, again, equation, divide equation 1 by y square. Now, as we divided by r square, x square, similarly, we are going to divide it by y square. So, therefore, x square upon y square plus y square upon y square is equal to r square upon y square. Now again in the same way, what can we say here? This square, let me write it common, x upon y whole square. Here y square will be cancelled. So it is only 1. And here this can be written as r upon y whole square. So what will happen? Here, let me say therefore, here x upon y means adjacent upon y means opposite. Adjacent upon opposite, this is a trigonometric ratio cot.
and r upon y, r means hypotenuse and y means it is opposite. So hypotenuse upon opposite, it forms cosec. So this is the formula to find out the trigonometric ratio cosec. So here it is x upon y, x upon the adjacent upon opposite, this is the cot, and hypotenuse upon opposite, this is cosec. So here this can be written as x upon y is cot, cot theta square is cot square theta plus 1 is equal to cosec theta square is cosec square theta. Now in the same manner of this identity 2, let me write 1 first. So this can be written as 1 plus, this is what I have written 1 because second identity ke dara third identity ka bhi aa rahe hai, so 1 I have written 1. Then x upon y, this is cot, so it is cot square theta, this equals to r by y, it is cosec, so it is cosec square theta. Let it be identity number 3. So 1 plus cot square is equal to cosec square theta. Now here suppose if I transpose 1, so what will happen? Cosec square theta is let me say cos square, mean let me take equation for cos square theta. Cos square theta, if I transpose 1, it will become cosec square theta minus 1. Means, or also you can remember cosec square theta minus 1 is equal to cot square. Now same way, if I transpose cot square, what will happen? Cosec square minus cot square will be 1. So let me write cosec square theta minus cot square theta is equal to 1. So this is what again the remaining three identities. This agar aapko dikhta nahi ho to isko main thoda sa let me likh do. 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta. It is identity number 3. Okay, so these are the remaining three. So ye first identity ke yahan pe ye teen identity yaad rakhna hai. यहाँ ये सेकंड आइडेंटिटी के ये तीन फॉर्म याद रखने और ये है थर्ड आइडेंटिटी के तीन फॉर्म. ओके, सो टोटल हो गए 9. सारे के सारे 9 आइडेंटिटी अपने अपने फॉर्म में याद रखोगे. बोथ वे cot square इज इक्वल टू cosec square माइनस 1 एज वेल एज cosec square माइनस 1 इज इक्वल टू cot square. दोनों ओर से ये आइडेंटिटी आपको याद रखनी है ताकि जब भी हम सम सॉल्व करेंगे उसमें अगर कोई भी यहाँ पे फॉर्म हमें मिलता है तो इमीडिएटली हमें क्लिक होना चाहिए हाँ ये आइडेंटिटी का फॉर्म है. ओके, सो इसको बाय हार्ट लर्न कर देना है. सो नाउ हाउ टू अप्लाई द आइडेंटिटीज टू सॉल्व द सम्स, तो हम जाते हैं इसका एप्लीकेशन पे. सो लेट मी मूव अहेड फॉर एक्सरसाइज नंबर 8.4. Now exercise 8.4. So सबसे पहले लेते हैं एक्सप्लेन द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इन टर्म्स ऑफ कॉट. और आपको कोई भी जाएंगे एक्सप्रेस द ट्रिग्नोमेट्रिक ऑल द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इन पर्टिकुलर वन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो. सारे के सारे पर साइन सपोज कर एक्सप्रेस और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो इन टर्म्स ऑफ साइन, इन टर्म्स ऑफ कॉस, इन टर्म्स ऑफ कॉट, कोई भी एक फंक्शन देंगे. सपोज हम यहाँ पे लेते हैं पहला एक्सप्रेस और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इन टर्म्स ऑफ कॉट. एक्सप्रेस this is question number 1. Express trigonometric ratios in terms of cot theta. Cot theta के form में सभी को express करो. तो देखो cot theta ये एक है. Now remaining 5 trigonometric ratios are there. Sin, cos, tan. Cot तो हो गया, sec and cosec.
एक्सप्रेस दिस ऑल रिमेनिंग फाइव इन टर्म्स ऑफ कॉट, कॉट के फॉर्म में हर एक को एक्सप्रेस करना है। तो देखो इसको याद कैसे रखना है, कॉट है तो इसका इनवर्स हमें पता है टेन, सो लेट मी स्टार्ट विद दैट फंक्शन, टेन थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन कॉट थीटा, ये हमने एक्सप्रेस कर दिया टेन को कॉट में ना, ये कॉट की खुद की आइडेंटिटी, अभी हमने आइडेंटिटी नंबर थ्री डिराइव की, सो कॉट के फॉर्म में आइडेंटिटी क्या है, कोसेक स्क्वायर इज इक्वल टू वन प्लस कॉट स्क्वायर, सो लेट मी डायरेक्ट राइट डाउन दैट आइडेंटिटी, cosec square theta is equal to 1 plus cot square theta, तो ये cosec को भी हमने डायरेक्ट एक्सप्रेस कर दिया ये cot के फॉर्म में हो गया, ठीक है। अब ये tan है तो tan और sec की भी आइडेंटिटी है, ओके सो tan से हम यहाँ पे sec में ले जाओ तो sec से भी हमें आइडेंटिटी पता चल जाएगी, देखो कैसे होगा, सपोज इफ आई राइट sec square theta is equal to 1 plus 10 square theta. Now let me replace this 10 theta value, 10 theta is equal to 1 plus 1. What is 10 theta? It is 1 upon cot. But square is there, so can I say it is 1 upon cot square theta? Because 10 is equal to 1 upon cot, so I have replaced 10 as cot. So 10 1 upon cot square ho gaya. Now cot square is the LCM. So it will be cot square theta plus 1, so sec theta is equal to, therefore sec theta is equal to, यहाँ पे ले लेते हैं under root of 1 plus cot square theta upon cot square का square root cot theta, देखो sec को express कर दिया हमने cot के form में, इसका square root नहीं निकलता, expression है, इसलिए इसको square root में whole expression लिखा and upon cot square का square root cot हो गया। Now, sec का reciprocal हमें पता है cos, cos theta is equal to reciprocal of sec, so 1 upon sec, तो इसका reciprocal हमें cos मिल जाएगा, so therefore cos theta is equal to reciprocal क्या होगा, numerator में cot theta upon denominator में होगा under root of 1 plus cot square theta, अब क्या बचा, sin theta बचा, तो sin theta हमें कैसे मिलेगा, so देखो tan, यहाँ identity भी आप use कर सकते हो sin theta के लिए, sin square is equal to 1 minus cos square, इसका square करके subtract कर दो, simplify करो, या तो second method, easiest method क्या है, देखो sin theta is equal to tan theta into cos theta, देखो tan theta into cos theta, tan is equal to क्या है, sin upon cos, tan is equal to sin upon cos, ये cos cos cancel हो जाएगा तो हमें मिलेगा sin theta, तो ये भी हमने form बना दिया ratio का multiplication से, तो दोनों की value substitute कर देते हैं, tan theta it is 1 upon cot theta into cos theta की value क्या है, cot theta upon under root of 1 plus cot square theta, तो दोनों cot cancel हो गए and therefore sin theta is equal to 1 upon under root of 1 plus cot square theta, तो ये sin भी express हो गया cot के form में, यहाँ cos हो गया, so sin, cos, ये हो गया tan, cosec और sec, ये सारे के सारे, हाँ, cosec square is equal to 1 plus cot square है, तो इसका square root लेके आप लिख सकते हो, cosec theta is equal to, इसका expression होगा 1 plus cot square theta, ये आपका cosec का expression हो जाएगा, means all trigonometric ratios can be expressed in any one of the ratio, सभी को वैसे sin में convert कर सकते हैं, cos में convert कर सकते हैं, सिर्फ identity का use करना है, suppose इन्हीं सभी ratio को हमें cos में convert करना है, तो कैसे करेंगे देखो, so let me consider one of the example, तो वो सबको cos में कन्वर्ट करना है, तो cos का रेसिप्रोकल होता है sec theta, sec theta is equal to 1 upon cos theta हो गया, मतलब सबसे पहले हमने उसको हमने एक्सप्रेस कर दिया sin, sec is equal to 1 upon cos, सभी को cos में एक्सप्रेस करना है, नाउ यहां
sec कम या तो cos की आइडेंटिटी ले लेते, देखो फर्स्ट आइडेंटिटी sin square theta is equal to 1 plus cos square theta, therefore sin theta is equal to under root of 1 plus cos square theta. तो ये हो गया sin का formula, sin को express कर दिया cos में. अब गया ठीक है. अब यहाँ पे tan theta is equal to sin theta upon cos theta हो जाएगा. नहीं यहाँ sin theta की वैल्यू रख दो तो हमें मिल जाएगा tan. तो tan theta is equal to sin is under root of 1 plus cos square theta upon cos theta. देखो whole tan we express in the form of cos. इसका रेसिप्रोकल है तो हमें cot मिल जाएगा. cot theta is equal to 1 upon tan theta. मतलब क्या, ये जो वैल्यू है इसका रेसिप्रोकल कर दो तो हमें मिल जाएगा cos theta is equal to cos theta upon under root of 1 plus cos square theta. तो ये हो गया cot, tan cot हो गया. यहाँ sin भी हो गया, उसका रेसिप्रोकल कर दे तो cosec मिलेगा. तो हमें पता है cosec theta is equal to 1 upon sin theta. sin का रेसिप्रोकल है तो therefore cosec theta is equal to sin का reciprocal 1 upon sin की value under root of 1 plus cos square theta. ये देखो एक cosec भी मिल गया. और sec क्या है, sec तो आ गया देखो 1 2 3 4 5 ये सारे के सारे फंक्शन हमने cos में कन्वर्ट कर दिए. सिर्फ आइडेंटिटी और रेशियोस. तो स्टार्ट हो गए, जो भी फंक्शन में आपको कन्वर्ट करना है उसका रेसिप्रोकल से स्टार्ट करो, फिर उन्हीं दोनों की आइडेंटिटी ले लो. दोनों की आइडेंटिटी ले लोगे अपने आप आपको सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस मिल जाएंगे. तो प्रैक्टिस करो ऐसे कि सभी को आप साइन में कन्वर्ट कर दो. ऑल द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यू कैन कन्वर्ट इट टू sec theta, tan theta, सभी में कर सकते हो. सो लेट मी मूव अहेड. Now some of the blanks we are discussing. Question number 4 में identities हम discuss कर रहे हैं. 9 of 6 square a minus 9 of 10 square a is equal to blank. Now here you can take out 9 as a common, so 6 square a minus 10 square a. जैसे ही हमने यहाँ 9 कॉमन निकाला तो जो फॉर्म मिलता है हमें इमीडिएट क्लिक होना चाहिए, दिस इज द फॉर्म ऑफ आइडेंटिटी. इसलिए मैंने कहा था कि सारे के सारे 9 आइडेंटिटीज हमें बिल्कुल बायहार्ट करती कि जैसे भी सिंप्लीफिकेशन में भी कोई ऐसे आइडेंटिटी का फॉर्म मिलता है तो इमीडिएट हमें क्लिक होना चाहिए कि ये आइडेंटिटी का फॉर्म आ गया है. तो यहाँ 6 स्क्वायर ए माइनस 10 स्क्वायर ए इट इज नथिंग बट 1. तो ये हमारा आ गया 9 into 1 that is equal to 9. Second one, 1 plus 10 theta plus sec theta into 1 plus cot theta minus cosec theta is equal to blank. इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है. अब जब भी अलग अलग ऐसे फंक्शन सारे दिए होंगे और सिंप्लीफाई करना है तो उनको सेम फंक्शन में कन्वर्ट करके मतलब साइन कॉस के सारे फॉर्मूला सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस दे आर एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ साइन एंड कॉस. तो साइन कॉस में आप कन्वर्ट करके उनको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो. तो देखो जब अलग अलग फंक्शन दिए होंगे उसी सम को मैं साइन कॉस में कन्वर्ट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ स्क्वायर भी नहीं है, मतलब यहाँ आइडेंटिटी नहीं लगेगी. इतना पहले याद रखो सारी आइडेंटिटी स्क्वायर की है. जब सिर्फ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज दिए होंगे तो हमें ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज के इंटर रिलेशन जो है उसी का यूज करना है. फॉर एग्जाम्पल 1 प्लस tan थीटा इट इज रेशियो ऑफ साइन टू कॉस, sec थीटा इट इज 1 अपॉन कॉस, 1 प्लस cot मींस इट इज cos अपॉन sin थीटा माइनस cosec इट इज 1 अपॉन sin थीटा. नाउ टू सिंप्लीफाई लेट मी टेक द LCM cos थीटा, सो न्यूमरेटर इज 1. No, cos will be multiplied, so it is cos theta. यहाँ LCM दोनों के पास है, so numerator will be same plus sine plus 1.
Here sine theta is the LCM. So sine will be multiplied. It is sine theta plus cos theta minus 1. Now here we will have to take the product of two ratio. Ye numerator denominator multiply with numerator denominator. So numerator denominator ka multiply karna hai. So numerator is multiplied with the numerator. Now and denominator is multiplied with the denominator. So denominator ka denominator ke saath product hoga cos theta into sin theta. Now what happens if the numerator cos plus sin plus 1, cos plus sin minus 1. So here we will have the form of a minus b, a plus b. Dekho, a means cos plus sin. Let me consider it as a. और ये होगा प्लस वन, ये साइन प्लस कॉस और कॉस प्लस साइन सेम ही है, माइनस वन. तो दिस इज ए प्लस बी, हियर इट इज ए माइनस बी. सो कैन आई से इट इज द ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. प्रोडक्ट क्या होता है, कॉस थीटा प्लस साइन थीटा. ये ए था उसका स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ये हो गया. नाउ स्क्वायर है तो हियर लेट मी सिंप्लीफाई. तो यहां हमें आइडेंटिटी लगा दूंगा. आइडेंटिटी क्या होगी, ए प्लस बी होल स्क्वायर. सो कैन आई से cos स्क्वायर थीटा प्लस 2 cos थीटा इनटू sin थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा माइनस 1 अपॉन डिनोमिनेटर का cos थीटा इनटू sin थीटा विल रिमेन सेम. ये तो सेम ही रहेगा. अब यहां पे आगे बढ़ते हैं. देयरफॉर न्यूमरेटर में देखो cos square theta plus sin square theta is equal to 1. Cos square plus sin square is 1 and here it is minus 1. So it is 1 minus 1. So 1 plus 2 sin theta into cos theta minus 1 upon sin theta into cos theta. Reason mein aap likh sakte ho cos square theta plus sin square theta is equal to 1 हमने लिखा है. Now 1 minus 1 will be cancelled. So what remains, बचा क्या, so बचा था 2 sin theta into cos theta divided by sin theta into cos theta. So both sin will be cancelled and cos is also be cancelled. So answer is 2. देखो पूरा साइन कॉस में सिर्फ सम को कन्वर्ट किया और हमने सिंप्लीफिकेशन किया है. तो जैसे यहाँ फॉर्मूला लगा रहे वो सर आपको देखता है. अगेन द सेम, सीक ए प्लस टेन ए इनटू वन माइनस साइन ए, व्हाट इट इज, इसके आंसर में एक फंक्शन आपको ढूंढना है. इज इक्वल टू कौन सा एक फंक्शन होगा. तो यहाँ पर्टिकुलर ये बेसिकली एमसीक्यू में दिया हुआ है, अलग अलग ऑप्शन आपको दिए हुए. सिंप्लीफाई करके सोचते हैं, सेक टेन और साइन डिफरेंट फंक्शन है, आइडेंटिटी नहीं होगी क्योंकि स्क्वायर नहीं है. तो इसका मतलब हमें यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज लगाने पड़ेंगे. तो लेट मी अप्लाई द फॉर्मूला, मीन हर एक को साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे. सो सेक इज इक्वल टू 1 अपॉन कॉस ए, tan is equal to sin a upon cos a into bracket 1 minus sin. अब देखो यहाँ पे sin cos में convert करना है, तो हमने sec tan के formula लगे, पर कोई ऐसा नहीं करेगा cosec, sin is equal to 1 upon cosec, तो उसको cosec में convert कर देगा. formula जितने आते सारे लगाने नहीं है, हमें same functions में convert करना है ताकि उसमें simplification होगा. तो ये sin में था तो उसको वैसे ही रहने दिया है. Now here cos a is considered as LCM. So numerator remain 1 plus sin a into, here it is 1 minus sin a. So ye numerator mein 1 plus sin a hua, yahan 1 minus sin a hua. Again a plus b, a minus b. Denominator will remain same. So denominator ka cos a rahega waisa hi. But numerator mein kya hua, a plus 1 plus sin, 1 minus sin is a plus b, a minus b. It is again a square minus b square. A square means 1 ka square 1 minus sin a ka square. It is sin square a. Again, हमारा देखो identity का form आ गया. 1 minus sin square, ये identity 1 से हमने derive किया था. That is equal to cos square a. 1 minus sin square is cos square. And upon cos a, so 1 cos is cancelled,
कॉस ए बचा, तो ये हमारा आंसर होगा कॉस ए। सिमिलरली फोर्थ सम 1 + 10² a / 1 + 4² a। अब इसमें भी हमें एक फंक्शन दिया हुआ है, या तो इसकी वैल्यू क्या होगी, तो जैसे हमने सम को देखा तुरंत क्लिक होना चाहिए बोथ ऑफ दे आर द फॉर्म ऑफ द आइडेंटिटी 1 + 10² दिस इज अवर मेन सेकंड आइडेंटिटी 1 + 10² दैट इज इक्वल टू 6² एंड हियर 1 + cot² दिस इज द थर्ड आइडेंटिटी 1 + cot² इज इक्वल टू cosec² तो फॉर्म जैसे ही आए हमें क्लिक होना चाहिए ये हमारी आइडेंटिटी का फॉर्म है सो लेट मी अप्लाई द आइडेंटिटी 1 + 10² इज इक्वल टू 6² a एंड 1 + cot² इज इक्वल टू cosec² a और 6² cosec² इनके आइडेंटिटी से यह हुआ है तो अगेन इसके आइडेंटिटी नहीं लगा रही है तो यही आ जाएगा। अब इसको हम साइन कॉस में कन्वर्ट कर देंगे और कोई एक फंक्शन में ला के ताकि हमें सिंप्लीफाई करके एक फंक्शन लाना है एमसीक्यू में, तो एक फंक्शन लाने के लिए क्या डिफरेंट फंक्शन को सेम फंक्शन में कन्वर्ट कर देते हैं। सो sec इज इक्वल टू 1 / cos होता है तो sec इज इक्वल टू 1 / cos है तो 6² को हम लिखेंगे 1 / cos² a / cosec² a है बट cosec इज इक्वल टू 1 / sin तो cosec² क्या होगा 1 / sin² a। अब देखो ये फ्रैक्शन डिवाइडेड बाय फ्रैक्शन तो फ्रैक्शन डिवाइड बाय एनी ऑफ द फ्रैक्शन मींस मल्टीप्लाई बाय इट्स रेसिप्रोकल तो ये ऐसे लिखा जाएगा 1 / cos² a इनटू डिवाइड बाय 1 / cos² मींस मल्टीप्लाई बाय रेसिप्रोकल होगा sin² a / 1 सो इट इज नथिंग बट sin² 1 द sin² एंड cos² इनटू 1 cos² सो दैट रिमेंस sin² a / cos² a एंड sin / cos होता है 10 तो ये sin² / cos² यहां हो जाएगा 10² a। दोनों का कॉमन स्क्वायर को निकालेंगे तो ये होगा sin / cos होल स्क्वायर sin / cos इज 10 एंड स्क्वायर ऑफ दैट फंक्शन दैट इज 10² a तो इसका फाइनल आंसर रहेगा 10² a। देखो सिंप्लीफिकेशन और आइडेंटिटी, बस आइडेंटिटी अगर आपको आती है तो सिंप्लीफिकेशन करके आप आराम से इसका सम आंसर फाइंड आउट कर सकोगे। तो बेसिकली ये चैप्टर में आइडेंटिटी के जो सम पूछे जाते हैं वो 3 मार्क्स में आपको प्रूव दैट वाले सम पूछे जाते हैं तो वो कैसे सम होते देखो तो दैट इज अगेन द मेन पार्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। बाकी अलजेब्रा में कैसे होता है सम का फॉर्मूला लगा दिया और हमें वो आइडेंटिटी या तो कोई भी फॉर्मूला लगा दोगे तो इमीडिएट आपका आंसर वहां पे आता है। यहाँ ट्रिग्नोमेट्री के थ्रू दैट के सम आइडेंटिटी 9 है। लॉजिकली हमें देखना है और हमें तय करना है कि कौन से आइडेंटिटी कैसे लगेगी। देखो ट्रिग्नोमेट्री का प्रूव दैट वाला सम साइन कॉस में सारे सम साइन कॉस में कन्वर्ट करके भी सिंप्लीफाई करके आते हैं या तो आप साइन कॉस के अलावा भी हमारी जो आइडेंटिटी 2 है sec 10 और cosec 1 उनका भी यूज करके आप सम सॉल्व कर सकते हो। जितनी आइडेंटिटी आप पावरफुली लगा सकोगे उनके शॉर्टकट वे से आपके सम्स होंगे। अदरवाइज एक सम कोई बंदा अगर 5-6 स्टेप में करता है वही सम कोई दूसरा एक लड़का 2-3 स्टेप में भी कर लेगा तो आइडेंटिटी जितनी आप पावरफुली लगा सकोगे उतना ही आपका सम इजी वे से आप कर पाओगे। ओके सो लेट मी मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर 5। प्रूव द फॉलोइंग, प्रूव दैट नाउ फॉर सम cosec theta minus cot theta whole square is equal to 1 - cos theta / 1 + cos theta। सारे प्रूव करने दैट मींस लेट मी स्टार्ट विद द LHS और RHS मुझे ये प्रूव करना है। LHS में फंक्शन दिया है cosec इन cot, RHS में सिर्फ cos चाहिए मतलब हमें यहाँ तो पता चल गया कि हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो साइन कॉस के फॉर्मूला लगाने पड़ेंगे। सो
लेट मी स्टार्ट विद द एलएसएस. एलएसएस में कोसेक थीटा है. कोसेक इज नथिंग बट वन अपॉन साइन cos theta. This is cos theta upon sin theta. Square will remain same. अब दोनों के डिनोमिनेटर में ये sin theta LCM दिख रहा है, तो ये sin theta को LCM ले लिया हमने. Numerator will remain same. One minus cos theta square also remain same. Now here let me apply the rule for the power and exponent, that is power of quotient. According to the property of power of quotient, this power you can separate out to numerator as well as denominator. So separate kar dete hain 1 minus cos theta whole square upon the denominator ka jo sign uska bhi square hoga, so it can be written as sin square theta. Now dekho ye numerator ka 1 minus cos to yahan bhi gaya but square hai, koi baat nahi, isko rehne denge. But denominator mein sin nahi chahiye, cos hame chahiye. तो देखो, ऑल द टाइम यू शुड फोकस टवर्ड्स आरएचएस. आरएचएस में आप ध्यान रखोगे क्या प्रूव करना है, तो उसी को देख के हमें यहाँ सिंप्लीफिकेशन में आगे बढ़ना है. तो यहाँ देख के पता चला न्यूमरेटर में हमें 1 माइनस कॉस वो तो आ गया है ऑलमोस्ट स्क्वायर से ज्यादा देखते हैं, बट डिनोमिनेटर हमारा नहीं आ रहा है. तो हमें यहाँ से क्लू मिल गया दिस साइन शुड ऑल्सो कन्वर्ट टू कॉस. साइन को कॉस में कन्वर्ट करना या कॉस को साइन में, या आइडेंटिटी ही कर सकती है. तो बेसिकली आइडेंटिटी का यूज वही है. इस साइन कॉस की आइडेंटिटी में साइन कैन बी कन्वर्ट टू कॉस, कॉस कन्वर्ट टू साइन. सेकंड आइडेंटिटी सेक 10 की है, इसका मतलब सेक कैन बी कन्वर्ट टू 10 और 10 इज कन्वर्ट टू कॉट. सॉरी, 10 इज कन्वर्ट टू सेक. सिमिलरली थर्ड आइडेंटिटी कोसेक कॉट की है, मतलब कोसेक कैन बी कन्वर्ट टू कॉट एंड कॉट इज कन्वर्ट टू कोसेक. आइडेंटिटी का यूज ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस का इंटरचेंजिंग करना हो तो उसके लिए यूज होगा. तो देखो बोलते साइन नहीं चाहिए, कॉस चाहिए. तो क्या करेंगे, देखो न्यूमरेटर विल रिमेन सेम 1 माइनस कॉस थीटा होल स्क्वायर, बट डिनोमिनेटर में साइन स्क्वायर इज इक्वल टू 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा. ये हमने आइडेंटिटी लगा दी. बट अगेन 1 माइनस कॉस थीटा होल स्क्वायर एट अ डिनोमिनेटर क्या हो, देखो 1 इट इज 1 स्क्वायर एंड कॉस स्क्वायर थीटा, कैन आई से इट इज कॉस थीटा स्क्वायर. तो ये तो आपका हो गया a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर, 1 इज 1 स्क्वायर. cos स्क्वायर इज स्क्वायर ऑफ cos, तो a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर. सो अकॉर्डिंग टू दिस कैन आई अप्लाई डायरेक्ट आइडेंटिटी. फैक्टर्स क्या होंगे इसके, a माइनस b, a प्लस b, मींस 1 माइनस cos थीटा इनटू 1 प्लस cos थीटा. दीस आर द फैक्टर्स. तो ये मैंने दोनों उसके फैक्टर्स लगा दिए. नाउ वन फैक्टर विल बी कैंसल. देखो 1 माइनस कॉस थीटा एक फैक्टर गया, तो इसका एक फैक्टर बचा. सो दैट इज इक्वल टू 1 माइनस कॉस थीटा, ये स्क्वायर था, एक ब्रैकेट गया, एक बचा था. एंड एट द डिनोमिनेटर 1 प्लस कॉस थीटा, दिस इज आर एच एस. ये हमारा प्रूव हो गया, एलएचएस इज इक्वल टू आरएचएस. तो देखो आइडेंटिटी कैसे हमने यहाँ अप्लाई की है, कैसे सिंप्लीफिकेशन होता है. हर एक सम अपने अलग अलग अंदाज से, अपने मेथड से हो रहा है. तो हर एक सम आप खुद ट्राई करोगे, कोशिश करोगे, दो दो बार लिख कर आप प्रैक्टिस करोगे, तो डेफिनेटली आपको ये याद रह जाएंगे. हर एक सम के अपने अपने मेथड है, उसको उसी स्टाइल से आप करने की कोशिश करोगे. फॉर एग्जाम्पल सेकेंड सम cos a upon 1 plus sin a plus 1 plus sin a upon cos a is equal to 2 sec a. sec a लाना है और लेफ्ट हैंड साइड में sin cos दिया हुआ है, sec में जाना है. तो ठीक है, sin cos में ही इसको सिंप्लीफाई हम करेंगे और सिंप्लीफाई करके लास्ट में उसको sec में कन्वर्ट अपने आप होगा. sec मतलब क्या, हमें क्या लाना है, sec is equal to 1 upon cos, तो 2 upon cos आना चाहिए हमारा आंसर. तो इसी में उसको रहने दो, उसे सिंप्लीफाई करते हैं. तो देखो ये सिंप्लीफिकेशन कैसे होगा. तो लेट मी स्टार्ट विद द LHS अगेन. सो टवर्ड्स LHS ये दोनों का एडिशन करना, तो दोनों का हम ले लेते हैं LCM.
So LCM क्या होगा? This is only cos A and here it is 1 plus sin A. Now 1 plus sin A is there. Denominator में है LCM का, but LCM का cos theta नहीं है इसके पास. So let me multiply divide by cos. So cos is multiplied by cos. It is cos square A plus यहाँ पे cos A है, bracket नहीं है. So this bracket will be multiplied with the numerator. Same 1 plus sign is multiplied with 1 plus sign. So ye hoga 1 plus sign a whole square. Now simplify. So ye numerator mein hoga cos square a plus. Here let me apply the identity x plus y whole square. So according to that 1 plus 2 sin a plus sin square a upon डिनोमिनेटर में बचा कॉस ए इंटू वन प्लस साइन ए. सो दैट इज इक्वल टू, अब देखो ये कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर, देखो तो देखते ही हमें पता चलना चाहिए कि पूरे सिंप्लीफिकेशन में ये एक्सप्रेशन में कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर की आइडेंटिटी आ गई एंड दैट इक्वल्स टू वन. सो कहने से साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर इज वन एंड प्लस वन, सो दिस इज नथिंग बट टू प्लस 2 sin a upon cos a into bracket 1 plus sin a. Here reason can be mentioned, cos square theta plus sin square theta, cos square a plus sin square a is equal to 1. ये identity लगा लिया हमने और ये 1 plus 1 ये 2 हो गया. Now from numerator 2 can be taken out as a common. तो क्या बचा भाई? तो 1 का 2 plus sin a upon cos a into bracket 1 plus sin a, ये bracket finish हो गया. देखो दोनों और numerator and denominator same bracket है, तो उनका cancellation हो गया. क्या बचा? 2 upon cos, so this can be written as 2 into upon का cos मतलब 1 upon cos a होगा कि नहीं? ये 2 cutting हुआ, ये 1 है, 1 upon cos a. So 2 1 upon cos मतलब ये हो गया sec, that is RHS. So hence LHS is equal to RHS, ये हो जाएगा. तो देखो आइडेंटिटी का कैसे एप्लीकेशन हो रहा है कि यहाँ आपको यही याद रखना है, सिंप्लीफिकेशन कैसे करते हैं, आइडेंटिटी कैसे कब लगाई जा रही है. सो अगेन लेट मी मूव अहेड टू क्वेश्चन नंबर 3. I mean sum number 3. Sum number 3. Tan theta upon 1 minus cot theta plus cot theta upon 1 minus tan theta is equal to 1 plus sec theta into cosec theta. अगर देखोगे tan cot का पूरा सम दिया है और चाहिए sec cosec, तो tan cot में से sec cosec में जाने के लिए हमें sin cos में ही कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि डिफरेंट फंक्शन दिए हैं और यहाँ पे जो RHS मिला दे वो भी डिफरेंट है. तो हम sin cos में पूरा सम कन्वर्ट कर देंगे इसको और बाद में सिंप्लीफिकेशन करेंगे. सो tan theta इट इज sin theta अपॉन cos theta अपॉन 1 माइनस cot theta मींस cos theta अपॉन sin theta प्लस cot theta means it is cos theta upon sin theta upon 1 minus tan theta, it is sin theta upon cos theta. Simply, मैंने क्या किया, सारे trigonometric functions को sin cos में convert किया. Now, at the denominator, sin is the LCM. So, this can be written as sin theta upon cos theta, numerator remains same. At the denominator, sin theta is considered as LCM. So, numerator क्या होगा भाई? यहाँ sin multiply होगा, देखो. So, sin theta minus cos theta plus, यहाँ पर भी numerator remains same, cos upon sin, इसको मैं कुछ नहीं कर रहा.
but at the denominator cos theta is the LCM, so cos will be multiplied here, ye ho jayega cos theta minus sin theta. Okay, ab dekho kya hoga here, sin upon cos theta, isko hum likhte sin theta upon cos theta as it is, divide by again fraction is there, so divide by fraction means multiply by its reciprocal, so reciprocal ho jayega numerator mein sin theta hoga, denominator mein aa jayega sin theta minus cos theta plus as it is. Here numerator is cos theta upon sin theta, but here kya hoga dekho, ye cos minus sin hai aur yahan par sin minus cos aaya. अब दोनों के एक्सप्रेशन अगर सेम करने हैं तो यहां मुझे माइनस कॉमन निकालना पड़ेगा. अगर ये देखो यहां पहले हम करते हैं मल्टीप्लाई बाय रेसिप्रोकल करो तो यहां क्या हो जाएगा कॉस थीटा अपॉन कॉस थीटा माइनस साइन थीटा, बट बोथ द एक्सप्रेशंस आर डिफरेंट, साइन डिफरेंट है, तो इन दोनों को सेम करना है. तो सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, यहां से माइनस कॉमन निकालेंगे, सो माइनस कॉमन निकाला तो ये साइन चेंज हो जाएगी, इंस्टेड ऑफ कॉस माइनस साइन इट विल बी साइन माइनस कॉस, इसके जैसा हो जाएगा. एंड जो हमने यहां से माइनस कॉमन निकाला इट विल बी मल्टीप्लाई हियर, सो दिस प्लस विल बिकम माइनस. तो ये वाली स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखो. सो दैट इज इक्वल टू न्यूमरेटर हो जाएगा साइन इंटू साइन साइन स्क्वायर थीटा अपॉन cos theta into sin theta minus cos theta. यहाँ पे माइनस करा, प्लस की जगह माइनस करा, देखो क्यों, यहाँ से माइनस हमने कॉमन निकाला, cos into cos become cos square theta, डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा देखो sin theta into, अब ये माइनस किया है प्लस की जगह तो इसकी साइन चेंज हो जाएगी, इट विल बी sin minus cos theta. क्यों हमने ये दोनों का सेम बनाया, तो हमारा LCM में ये ब्रैकेट सेम हो जाएगा. अब LCM क्या होगा, हमारा बाहर देखो sin theta है cos theta है और ये ब्रैकेट सेम टू सेम. तो जब भी हम यहाँ पे एक्सप्रेशन का या तो ट्रिग्नोमेट्री में जब भी LCM लेते तो सारे के सारे डिफरेंट फंक्शन जितने डिनोमिनेटर में दिख रहे वो सारे आ जाएंगे मल्टीप्लिकेशन में, तो सभी LCM में कंसीडर होगा. तो दैट इज इक्वल टू, अब यहाँ पे होगा विच इज इक्वल टू, डिनोमिनेटर में हमारा LCM हो जाएगा यहाँ पे cos theta into sin theta into bracket sin theta minus cos theta. ये sin cos और bracket सारे के सारे LCM में आ गए. अब देखो इसके पास cos और bracket है, cos और bracket है, कौन नहीं है sin, LCM का जो भी नहीं है उसका numerator के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ साइन नहीं तो साइन साइन से मल्टीप्लाई डिवाइड होगा तो साइन स्क्वायर विल बिकम साइन क्यूब थीटा माइनस, यहाँ इसके पास साइन और ब्रैकेट है कॉस नहीं है, सो कॉस विल बी मल्टीप्लाई विद द न्यूमरेटर, सो कॉस मल्टीप्लाई विद द न्यूमरेटर इट विल बिकम कॉस क्यूब थीटा. तो यहाँ हो गया साइन क्यूब माइनस कॉस क्यूब, मतलब अगेन इट इज द फॉर्म ऑफ आइडेंटिटी हमारी फैक्टराइजेशन में, एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब. अब उसके यहां हमें फैक्टर लिखने पड़ेंगे, तो हमें पता है एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब के दो फैक्टर है, एक्स माइनस वाई और दूसरा फैक्टर होता है इंटू एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर, ये दो फैक्टर होते हैं, एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब इज इक्वल टू एक्स एक्स माइनस वाई इंटू अनदर ब्रैकेट स्क्वायर ऑफ फर्स्ट टर्म अपोजिट साइन प्रोडक्ट ऑफ बोथ एक्स एंड वाई प्लस स्क्वायर ऑफ सेकंड टर्म y स्क्वायर. सिमिलरली यहां पर हम लगा देते हैं देखो आइडेंटिटी, तो न्यूमरेटर में होगा sin थीटा माइनस cos थीटा, ये मतलब x माइनस y हुआ, x मतलब sin y मतलब cos x माइनस y. नाउ x स्क्वायर मींस sin स्क्वायर थीटा प्लस x इनटू y, सो दिस कैन बी रिटन एज sin थीटा इनटू cos थीटा. एंड लास्ट में है वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर मतलब होगा यहां कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन ये कॉस थीटा इंटू साइन थीटा इंटू साइन थीटा माइनस कॉस थीटा विल बी सेम. अब देखो साइन थीटा माइनस कॉस थीटा कैंसल हो गया,
न्यूमरेटर में साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर, ये तो आइडेंटिटी हमारी वन होती है, तो लिख रहा हूं ये मैं साइन थीटा इंटू कॉस थीटा प्लस कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर इज वन एंड अपॉन कॉस थीटा इंटू साइन थीटा, ये हमारा आ गया। अब हमें यहां वन चाहिए, वन प्लस सेक और कोसेक, तो यहां क्या करो, ये कॉमन जो एलसीएम है ये दोनों को एलसीएम सेपरेट कर देते, तो दिस कैन ऑल्सो बी रिटन एज साइन थीटा इंटू कॉस थीटा अपॉन कॉस थीटा इंटू साइन थीटा एंड ऑल्सो प्लस वन अपॉन कॉस थीटा इंटू साइन थीटा। ये एलसीएम दोनों टर्म के डिनोमिनेटर में हमने सेपरेट कर दिया। Now sine sine cos cos will be cancelled, so that is 1 plus here 1 upon cos, it is nothing but sec theta, and 1 upon sine, it is nothing but cosec theta. This is what our RHS. So it is one of the important sum hai. Sine cos mein convert karne ke baad iska simplification bhi important hai. As well as हमें आइडेंटिटी भी याद आनी चाहिए, तो आइडेंटिटी और सिंप्लीफिकेशन दोनों का कॉम्बिनेशन करके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सम है, इसको खास आपको याद रखना होगा। Now in the same manner, sum number 4, 1 plus sec A upon sec A is equal to sin square A upon 1 minus cos A. Now LHS, 1 plus sec upon sec, और लाना है यहाँ पे sin square upon 1 minus cos, totally different functions हमें लाने। जब कोई function दिया होगा और different function में हमें जाना हो, तो हमें यहाँ sin cos में convert करके ही आएगा। So let me write 1 plus sec means it is 1 upon cos A, upon sec it is 1 upon cos A. So, numerator में cos A LCM होगा, cos A, so cos will be multiplied over here, so it will be cos A plus 1, और upon है 1 upon cos, so divide by fraction means multiply by reciprocal, so cos upon 1, ये cos cos कट होगा। अब ये बचा 1 plus cos, या तो cos plus 1, so this can also be written as 1 plus cos A. ये देखो हमारे यहाँ डिनोमिनेटर में कुछ नहीं, बट यहाँ आरएचएस में तो 1 माइनस कॉस डिनोमिनेटर में चाहिए, तो यहाँ कुछ भी नहीं है फिर भी हमें कुछ लाना है, तो व्हाट शुड वी डू, यहाँ डिनोमिनेटर में कुछ नहीं मतलब 1 था, तो यहाँ मैं रेशनलाइजेशन करता हूँ, तो 1 प्लस कॉस लेट मी मल्टीप्लाई डिवाइड बाय 1 माइनस कॉस ए अपॉन 1 माइनस कॉस ए, कहां से मैंने तय किया RHS में मुझे 1 माइनस कॉस ए लाना था, बट यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है फिर भी कुछ लाना है, तो क्या करेंगे हम लोग, 1 माइनस कॉस ए से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। अब मल्टीप्लाई डिवाइड करने से क्या हुआ, देखो न्यूमरेटर में हो गया 1 प्लस कॉस 1 माइनस कॉस, तो मल्टीप्लीकेशन हुआ ए प्लस बी ए माइनस बी, और डिनोमिनेटर में 1 माइनस कॉस इंटू 1 इट इज 1 माइनस कॉस ए एज इट इज, एंड न्यूमरेटर में क्या हो गया, इट इज ए स्क्वायर माइनस बी मींस कॉस ए स्क्वायर, सो दैट इज इक्वल टू 1 स्क्वायर 1 माइनस कॉस स्क्वायर ए अपॉन 1 माइनस कॉस ए, बट हमें पता है 1 माइनस कॉस स्क्वायर इट इज द फॉर्म ऑफ आइडेंटिटी, दिस इज साइन स्क्वायर ए अपॉन 1 माइनस कॉस ए, दैट इज आर एच एस। बट सपोज आपको यहाँ पे ये क्लिक नहीं हुआ कि 1 माइनस कॉस से 1 माइनस कॉस 1 माइनस कॉस से मल्टीप्लाई डिवाइड करना अगर नहीं याद रहता, तो हम लोग यहाँ 1 प्लस कॉस यहाँ पे लाके हम छोड़ देंगे, दिस इज व्हाट द एलएचएस, एंड अगेन मूविंग टू आरएचएस, आरएचएस को हम सिंप्लीफाई कर सकते,
प्रूव करने की हमारी तीन मेथड है, आइदर यू कैन स्टार्ट विद द एलएचएस एंड गॉट द आरएचएस, या तो आप आरएचएस से स्टार्ट करके एलएचएस ला सकते हो, और अगर दोनों ही नहीं हो रहा है तो यू कैन सिंप्लीफाई बोथ एलएचएस आरएचएस एंड डायरेक्टली यू कैन कंपेयर, दोनों इक्वल हो गए, सो यू कैन कंक्लूड यस एलएचएस इज इक्वल टू आरएचएस। देखो आरएचएस यहां पे होगा sin स्क्वायर a अपॉन 1 माइनस cos a, तो यहां मुझे अगर यहां हमारा 1 माइनस cos आया है तो यहां भी sin को निकाल के cos कर दो, सो इट में अप्लाई द आइडेंटिटी sin स्क्वायर a इज इक्वल टू 1 माइनस cos स्क्वायर a अपॉन 1 माइनस cos a। अब ये हो गया a square minus b square, 1 का square cos का square, a minus b, a plus b करो तो 1 minus cos a into 1 plus cos a, identity के factors कर दिए मैंने, और upon में 1 minus cos a as it is, ये cut हो गया 1 plus cos a, ये आपका answer RHS का, LHS भी 1 plus cos a, RHS भी 1 plus cos a, so you can conclude LHS is equal to RHS, hence the proof. So this is also one of the method. अगर आपको ये click होता है कि यहाँ पर 1 minus 1 plus cos के बाद आगे नहीं बढ़ रहा थी, ये हम कैसे RHS लाएं, so you can go for RHS, you can simplify RHS, और RHS को simplify करके LHS is equal to RHS, ये आप दोनों ही यहाँ पर प्रूव कर सकते हो, okay? तो इसी के बेसिस पे और भी कहानी कभी सबसे इंपॉर्टेंट सम हम नेक्स्ट और एक पीरियड में यहाँ पे डिस्कस करेंगे और इंपॉर्टेंट सम लेंगे, तो आज का वीडियो हम यहीं पे खत्म कर दें। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसको जरूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करिएगा, तो तब तक के लिए मिलते हैं, बाय, गुड डे।